यहाँ पे देखिए आरओ फिल्टर की जो पीपी होती है, इसमें यहाँ पे देखिए इतनी ज़्यादा गंदगी भरी हुई है। आज का कंप्लेन बखरा से, हमें एक फ़िल्टर को सर्विस करना है, एक वॉशिंग मशीन को रिपेयर करना है, एक डबल डोर फ्रिज है उसका सेंसर को चेंज करना है। यहाँ पे देखिए 3 बैग लेकर जा रहे हैं। यहाँ पर देखिए वॉशिंग मशीन का टूल बैग ये है, यहाँ पे देखिए फ्रिज का टूल बैग ये है, और यहाँ पे देखिए फ़िल्टर का टूल बैग ये है। क्योंकि एक साथ अब निकलेंगे तो तीनों काम करके, एक ही गांव में, एक ही मोहल्ला में 3 काम तो एक ही साथ काम करके आएंगे। चलिए आइए चलते हैं बखरा। यहाँ पर देखिए हम आए हुए हैं, यही फ़िल्टर जिसको हमें सर्विस करना है, डायरेक्टली हमें इसको सर्विस ही कर देना है। चलिए चलते काम को स्टार्ट करते हैं।